अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, हमारे इलेक्ट्रिशियन में खुशामदीद। जो देख सकते हैं मेरे पास निसान की अल्टीमा है। गाड़ी में प्रॉब्लम है, स्टार्टिंग का प्रॉब्लम है, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। तो ये देख सकते हैं आप, मैं इस पर स्टार्ट करता हूँ, ये स्टार्ट नहीं होगी गाड़ी। ये देख सकते तो ये देख सकते हैं मैं इसको सर्फ मार रहा हूँ लेकिन ये गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। अब इसमें सबसे पहले जो देखने वाली चीज़ है कि गाड़ी क्यों स्टार्ट नहीं हो रही है, वो एक मेन चीज़ होती है, वो है इसकी यहाँ पर चेक इंजन। तो चेक इंजन इसकी नहीं आ रही है। तो अब हम चल के सबसे पहले तो इसके फ्यूज़ चेक करेंगे, फ्यूज़ मसला है, क्या चीज़ मसला है जिसकी वजह से ये गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। और स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताऊंगा कि इसमें क्या फॉल्ट है और उसको किस तरीके से चेक करना है। तो सबसे पहले इसके अंदर वाले फ्यूज़ हैं, ये आपने चेक कर लेना। ये मैंने सारे चेक कर लिए, ये इसके सही हैं। अब बाहर चल के बाहर वाले फ्यूज़ चेक करते हैं इसके। तो बाहर वाली साइड पर मैं आ गया हूँ। तो ये देख सकते हैं, ये मैंने इसका निकाला है। ये एक इसका फ्यूज़ है, ये आपको मैं दिखा सकूँ तो ये फ्यूज़ है, ये इसका शॉर्ट था। ये देख सकते हैं एक शॉर्ट था, इसको मैं लगा रहा था, ये दोबारा से उड़ रहा था। तो मैं एक दफ़ा और आपको लगा के दिखाऊंगा। तो ये देख सकते हैं ये फ्यूज़ है किस चीज़ का, ये है इग्निशन कॉइल का फ्यूज़। तो इग्निशन कॉइल का फ्यूज़ है। अब हम इसको चेक किस तरीके से करेंगे, कौन सी कॉइल शॉर्ट है वो मैं आपको अभी दिखाता हूँ किस तरीके से इसको चेक करना। पहले तो मैं नया फ्यूज़ लेकर आता हूँ, वो इसमें लगाता हूँ। तो ये देख सकते हैं मैं नया फ्यूज़ लेकर आ गया हूँ। तो जब भी कभी भी कोई चीज़ शॉर्ट हो रही हो, फ्यूज़ उड़ रहा हो, तो आप उसमें ज़्यादा हैवी फ्यूज़ लगा के चेक ना करें। तो ये देखें, ये लगाया और ये शॉर्ट कर गया फ्यूज़। ये जैसे ही लगाया मैंने, ये दोबारा से आपको दिखा सकूँ तो ये फ्यूज़ दोबारा उड़ गया। अब इसको चेक कैसे करना है, सबसे पहले हम सारे कॉइल के इसके ग्रिप निकालेंगे। ये एक एक करके आप सारे ग्रिप पहले निकाल दें इसके, इस तरीके से आप इसके सारे ग्रिप निकाल दें। और फिर आप एक फ्यूज़ दोबारा लें और इसको अंदर लगा के चेक करें कि आपकी कोई कॉइल शॉर्ट तो नहीं है। या वायरिंग अगर शॉर्ट होगी तो ये फ्यूज़ दोबारा उड़ जाएगा, अगर कॉइल शॉर्ट होगी तो ये नहीं उड़ेगा। तो ये देख सकते हैं मैंने लगाया, अभी फ्यूज़ में से आवाज़ नहीं आई, फ्यूज़ नहीं उड़ा। तो अब हम क्या करेंगे, एक एक करके वापसी ग्रिप लगाएंगे और देखते हैं किस ग्रिप के ऊपर ये फ्यूज़ उड़ रहा है इसका। तो सबसे पहले मैं पहला लगाता हूँ, ये देख सकते हैं नहीं उड़ा। अब ये दूसरा लगाता हूँ, नहीं उड़ा। ये तीसरा लगाता हूँ, नहीं उड़ा। अभी मैं चौथा लगाता हूँ। तो ये चौथा लगाते ही जैसे मैंने चौथा लगाया तो यहाँ से एक आवाज़ आई, ये फ्यूज़ देखें दोबारा उड़ गया। तो जैसे चौथा लगाया मैंने तो ये फ्यूज़ दोबारा उड़ गया। तो इसका मतलब हमारी 4 नंबर की कॉइल, इसकी 1 नंबर की कॉइल शॉर्ट है। तो मैं उसको निकाल के दिखाता हूँ अभी आपको। तो ये देख सकते हैं ये कॉइल हमारी शॉर्ट है, जिसकी वजह से ये फ्यूज़ उड़ा रही थी हमारा बार बार। आप ये देख भी सकते हैं यहाँ से भी थोड़ी सी ये मेल्ट हुई हुई है। तो ये गाड़ी में मसला है, मैं इसकी कॉइल नहीं लगाता हूँ, उसको फिट करता हूँ। इंशाल्लाह हमारा मसला जो है वो क्लियर हो जाएगा। और वीडियो के एंड में एक चीज़ और भी बताता हूँ मैं आपको, जो मैंने अभी देखी है इसके अंदर। तो ये नई मैं कॉइल लेकर आया यूज़ वाली, इसको मैं फिट करता हूँ और अंदर चल के गाड़ी को स्टार्ट करता हूँ। तो फाइनली गाड़ी हमारी अब स्टार्ट हो गई है। जो मसला था गाड़ी के अंदर वो कॉइल का था, जैसा कि मैंने आपको बताया स्टेप बाय स्टेप इसको कैसे चेक करना था। तो एक चीज़ और भी नहीं आ रही थी, तो थोड़ा सा डायग्नोस करना मुश्किल हो रहा था, लेकिन हमने दूसरे स्टेप से इसको डायग्नोस कर दिया। तो ये देख सकते हैं आप, इसमें कोई चेक इंजन की लाइट आती है यहाँ पे, वो भी नहीं आ रही। तो किसी भाई ने इसको पहले से ही बंद करा हुआ है, तो इसीलिए चेक करना थोड़ा मुश्किल था कि किस चीज़ में फ़ॉल्ट हो सकता है, कोई सेंसर ख़राब है या क्या चीज़ ख़राब है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह बाहर जिस चीज़ का फ्यूज़ उड़ा हुआ था उसके डायग्राम की मदद से कि वो किस चीज़ का, उसको स्टेप बाय स्टेप चेक करा। तो अल्हम्दुलिल्लाह फ़ॉल्ट हमें मिल गया। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और हमें याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। देख सकते हैं गाड़ी अल्हम्दुलिल्लाह हमारी ओके हो गई।